देगी आपकी इससे ज्यादा देगी क्या? इससे ज्यादा देगी है। क्या बात है, मतलब चल इधर मैं इधर कर रहा। क्या बात है, क्या बात है। अमान भाई ये बंद क्यों हो गया? ये तेल लाते क्योंकि लीक हो रही है। आते और लीक खत्म कर गए। ना डाले, अभी ना डाले, अभी ना डाले, अभी ना यार सारी वीडियो खराब कर दी यार इतने ये लो बनाओ, मेरे साथ बनाना। हमारे सब बनाते हैं। ना करे ना वो आयल डाले हैं। अलाइन में ऐसी चीज रखना। आप इसको सीधा रहे। नहीं ये बहुत ज्यादा लीक हो रही है। सारे नहीं बढ़ा। ओए इधर उठ के बड़ा इसका एक और है कि ये इसका जो कोल्ड चैम्बर है उसको अगर मजीद कोल्ड करें तो इसके वाटर का वाटर जैकेट टाइप बनाए इसको। वो तो और ज़रूरत पड़ेगी। अंदर से सीधा रखें। ठंडा पानी के साथ जी जी। जितना ज़्यादा आएगा। हमने पेट्रोल के जमाने में हमारे शायगान वो उनकी एक चीज वो तो ज़्यादा करते हैं, वो जो सारे हैं ना उनके ऑटोमोबाइल के इस तरह के ज़्यादा काम ये भी के जितने मैकेनिकल होंगे ना वो ज़्यादातर इंजन साइड ऑटोमोबाइल साइड लगवा चमड़ा लिवानी नहीं वो पिस्टन से गुजरा हुआ है। आवाजें बनती है ना तो सिस्टम में थोड़ी सी लीक आ रही है, इतना लेकिन थोड़ा सा लीक है, इसको थोड़ा प्रूफ किए थे तो आदमी और ज्यादा बढ़ ना कुछ चीज़ बढ़ा रहे मैं सारा जान बोर्ड को सीधा कर लो बात टूट जाओ। सोने को हमारे सोना का समझ उसको नीचे ले दीजिए थोड़ा अलाइनमेंट का फर्क आ जाता है। दोबारा ये वीडियो बना रही है।